की जानब से तमाम पाकिस्तान के असील हेलीकॉप्टर हुई माशाल्लाह जनाब, ये दूसरे नंबर वाले 6 के अंदर बने हुए टोकरे हैं 5। ये अली भाई हैं रहीम यार खान के, उनके माशाल्लाह रेडी हो गए हैं। थोड़ी देर के बाद गाड़ी आने वाली है, उस पर इंशाल्लाह करवाना करेंगे। ये अली भाई आप चेक कर लें, ये 6 ग्रीन वाला जो है आपका टोकरा 3200 ग्राम मुर्गू तक जो है इसके अंदर आ जाते हैं। तो आप माशाल्लाह आज ही इसको काम करें। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए।